आफ्टरनून गाइस, आज है मंडे और होप यू आर ऑल वेल एंड सेफ। मैं भी यहाँ पे सेफ हूँ। तो आप लोगों को टाइटल देखकर ही पता चल गया होगा कि मैं कोई आज ब्लॉग नहीं लेकर आई हूँ। मैं फिर से स्नीजिंग चैलेंज पार्ट 2 कर रही हूँ, क्योंकि ये बहुत ही हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो है। मुझे बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे थे इसे दोबारा बनाने के लिए। पहली बार जब मैंने बनाई थी वो थी डुप्लीकेट, और आज मैं ओरिजिनल वाला करने वाली हूँ। और वैसे भी मुझे और भी बहुत सारे चैलेंजेस वीडियो करने के लिए रिक्वेस्ट आ रहे हैं, जैसे कि बर्ड विथ कोल्ड ड्रिंक्स का भी रिक्वेस्ट आ रहे थे। तो थोड़ा गर्मी यहाँ पे अभी इतना ज़्यादा गर्मी नहीं है, आने के बाद मैं उसे भी करूँगी। और वैसे भी मुझे कोल्ड ड्रिंक्स पसंद भी है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है कोल्ड ड्रिंक्स से। और फिर नोज पिन कलेक्शन का भी आ रहे थे, फिर नोज पिन को वेयर करके फिर उसे खोल के कैसे दिखाना है, उस टाइप का भी मुझे रिक्वेस्ट आ रहे थे। तो एक एक करके मैं सारे रिक्वेस्ट आप लोगों के पूरे करूँगी। तो चलिए अभी शुरू करते हैं स्नीजिंग चैलेंज का पार्ट 2। और इसके लिए मैंने लिया है, ये है पेपर नैपकिन, ये है हेयर क्लिप, फर्स्ट ट्राई मैं इससे करूँगी। और फिर ये है चिली पाउडर, और ये मुझे पता नहीं इसका नाम क्या है, बंगाली में इसे सादा पता कहते हैं। सादा मतलब वाइट, लेकिन इसमें कुछ भी वाइट नहीं है। क्यों कहते हैं इसका नाम, क्यों सादा पता है, ये भी मुझे पता नहीं है। लेकिन इससे अभी सामने लेते ही मुझे छींक आने की मतलब वो आ रही है संभावना। चलिए ट्राई करती हूँ। अरे हाँ, मुझे खुद भी डर लग रहा है इसे अंदर देने में। शायद नहीं, वैसे क्या मैं इसे दोबारा यूज़ करूँगी? क्यों नहीं, जब हैंकी को हम धोकर यूज़ कर सकते हैं, फिर इसे क्यों नहीं कर सकते? इससे मुझे बिल्कुल भी छींक नहीं आई है, बहुत कोशिश की मैंने। अब दूसरे ये मिर्ची पाउडर से ट्राई करती हूँ मैं। चम्मच से उठा और एकदम पास ले लो। कोई असर कर रही हूँ, अब पता नहीं इससे होगा कि नहीं। मुझे लगता है इससे हो जाएगा। सच्ची में
आँख लाल होने को है। वापस वापस वापस। कितनी बार कर लिया मैंने? 4 बार। हाँ। शांति अशांति हो रहा है इधर, शांति के बारे में। हाँ। हो गया? तो हो गया। मैंने सोचा था 4 या 5 बार भी आएंगे, और भी आने वाला है शायद। तो गाइस, आज मैंने स्नीजिंग चैलेंज पूरा कर दिया है। ओरिजिनल वाला था, पहले जैसा डुप्लीकेट नहीं था, वो मैंने जस्ट फॉर फन के लिए किया था, लेकिन आज ओरिजिनल। और फिर मिर्ची पाउडर और ये हेयर क्लिप्स कोई काम का नहीं रहा, इससे कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन इस डंठल ने कमाल कर दिखाया। इसी डंठल का कमाल था जो मैंने आज पूरा कर पाया मैं। और कैसा लगा आप लोगों को ये चैलेंज, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा है तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, और अगर इस टाइप का और भी चैलेंजेस देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिएगा। अगर पॉसिबल होगा तो ज़रूर मैं पूरा करने की कोशिश करूँगी। तो चलिए, आज इसी के साथ ये वीडियो एंड करती हूँ। और अगर आप लोग मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और नीचे जो घंटी है वो दबा दीजिएगा, ताकि मेरी अगली वीडियो आने पर आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।